हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। मोस्टली लोगों को ये प्रॉब्लम होती है कि उनके ईयरफोन में जैसे पहले साउंड आता है उसकी अपेक्षा थोड़े दिन बाद उसमें आवाज़ कम आने लगता है, या तो फिर वन साइड में स्लो वॉइस आता है या तो फिर दोनों में आवाज़ कम आता है। तो इसका रीज़न मैं आपको बताऊँगी। बहुत से लोगों को ये पता नहीं होता कि सेटिंग का भी इशू होता है इसमें। ठीक है, जैसे अगर कॉल में भी अगर आप बात कर रहे हैं, वन साइड पे अगर आपको वॉइस कम आ रही है तो पहले आप एक बार सेटिंग चेक कर लेंगे। मैं आपको बताती हूँ सेटिंग इसमें क्या होगा। आपको सेटिंग में जाना है। ठीक है, सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा आपको शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी। ठीक है, इसमें जब हम जाएंगे यहाँ पे फिर आपको ऑप्शन मिलेगा सबसे नीचे एक्सेसिबल। जब हम यहाँ पे जाएंगे लास्ट में देखेंगे आप मोनो ऑडियो, ये एक ऑप्शन होता है। ठीक है, ये आपका ऑडियो बैलेंस होना चाहिए। ठीक है, मतलब सेंटर में रहना चाहिए। अगर ये आपका राइट साइड पे हो जाता है तो आपके ईयरफोन में लेफ़्ट साइड पे आवाज़ बिल्कुल कम ना के बराबर हो जाता है। इवन कॉल में भी ये प्रॉब्लम आती है। अगर ये आपका लेफ़्ट साइड पे चला जाता है तो आपके ईयरफोन में राइट साइड पे प्रॉब्लम करता है। ठीक है, तो ये प्रॉपर आपका बैलेंस होना चाहिए। ये यहाँ पे आपका सेंटर पे होना चाहिए। ठीक है, सेकंड चीज़ होता है, आपको बताती हूँ मैं। ये तो आपका सेटिंग का इशू हो गया। ठीक है, ये करके आप एक बार चेक कर सकते हैं। सेकंड चीज़ होता है, आप अपना ईयरफोन एक बार चेक कर लेंगे। ठीक है, ईयरफोन में क्या होता है, ये वाले जगह पे अगर डस्ट चला जाता है, ठीक है, तो इस रीज़न से भी प्रॉपर वॉइस आ नहीं पाती है, क्योंकि वहाँ पे ब्लॉक हो जाता है ना, तो आवाज़ फिर प्रॉपर नहीं आ पाती। मैं बता देती हूँ इसको क्लीन कैसे करते हैं। इसको क्लीन करने के लिए मैं नॉर्मल टूथब्रश यूज़ कर रही हूँ। ये बिल्कुल सूखा है, इसमें मैंने कोई भी लिक्विड थिनर वगैरह कुछ भी यूज़ नहीं किया है। इसको क्लीन कैसे करते हैं मैं बता रही हूँ। यहाँ पे नॉर्मल स्लो यहाँ पे क्लीन करना है। ठीक है, ऐसे टैप करते जाना है ऐसा। ठीक है, टैप करेंगे उससे क्या होगा कि डस्ट जो है वो बाहर आएगा। ठीक है, जब डस्ट बाहर आ जाएगा आप एक बार चेक करेंगे। जब आप क्लीन नहीं किए उस टाइम पे लगा के देखेंगे तो उसमें वॉइस प्रॉपर नहीं आएगी। ठीक है, क्लीन करने के बाद आप एक बार लगा के देखिएगा, अगर आपका ईयरफोन सही कंडीशन में है, चालू कंडीशन में है, तो उसमें से प्रॉपर वॉइस आएगा। ठीक है, ये दो ऑप्शन है आपके, आप ये ट्राई कर सकते हैं अगर आपको ईयरफोन से रिलेटेड कोई भी इशू आ रही है तो। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें। थैंक यू।